हेलो एवरीवन। जैसा कि आप देख ही रहे होंगे, इसके अंदर मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये दी कोल्ड है, लीफोर्ड कंपनी का डब्बा है। ठीक है, इसके अंदर ये कोल्ड के लिए ये यूज़ करी जाती है, जुखाम के अंदर टेबलेट यूज़ की जाती है इसकी। जिसका जुखाम है, खांसी है, सिर दर्द है उसके अंदर इसका ये जैसे यूज़ किया जाता है। बट जो डब्बा इसके जो रिज़ल्ट है वो बहुत टॉप का रिज़ल्ट है इस कंपनी का, लीफोर्ड का। और एक कोल्ड जिसको जुखाम है, थोड़ा सा खांसी है तो ये जुखाम वगैरह में बहुत बढ़िया रिज़ल्ट है इसका। आप एक बार इसको यूज़ करना। ये है दी कोल्ड पैरासीटामोल, कैफीन, फिनाइलफेराइन हाइड्रोक्लोराइड और डाई फिनाइल डेरामाइन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट। दी कोल्ड का